चूहा और बिल्ली। एक बार की बात है, एक घर में बहुत सारे चूहे रहते थे। वहां की बिल्ली रोज चूहों का पीछा करके उन्हें पकड़ लेती। सभी चूहे बहुत परेशान थे। एक दिन चूहों ने बैठक बुलाई और सोचा कि बिल्ली से कैसे बचा जाए। एक चूहा बोला, अगर हम बिल्ली की गर्दन में घंटी बांध दें तो जब भी वह आएगी हमें पहले से पता चल जाएगा और हम भाग जाएंगे। सबने इस सुझाव को बहुत अच्छा बताया, लेकिन तभी एक बूढ़ा चूहा बोला, योजना तो अच्छी है, पर बताओ घंटी कौन बांधेगा। सभी चूहे चुप हो गए। शिक्षा, केवल योजना बनाना आसान है, लेकिन उसे पूरा करने के लिए साहस और कर्म की भी जरूरत होती है।